अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खुश हो खैरियत से? आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाक थ्रा विलेज। उम्मीद है आप खुश होंगे खैरियत से। तो आप देख रहे हो ज़िंदगी, गांव का माहौल, रूरल लाइफ, विलेज लाइफ। बकरियां घास खा रही हैं, बिल्कुल डेजर्ट एरिया है। मेरी वीडियो पे आप न्यू आए हो तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना, आप दोस्तों की बड़ी बड़ी मेहरबानी।